रेडबिट का स्क्वाड 3 खिलाड़ी मौजूद, सामने की तरफ वीएलटी की तरफ पुश किया है। वीएलटी इमॉर्टल के ऊपर से गाड़ी निकालती है। रेडबिट चूजी इमॉर्टल को टेक करते हुए, बट वी स्टिल हैव 3 प्लेयर्स राइट इन फ्रंट ऑफ आवर आईज। 3 खिलाड़ी जीवित है, इमॉर्टल का रिवाइवल भी हो जाएगा। इट सीम्स लाइक वीएलटी इज ऑन अ रोल। They are right now driving the car at the automatic cruise control mode. Beast ने VLT पंख को टेक डाउन किया है with the grenade. 8-bit का स्क्वाड माइटी एंड बीस्ट नजर आते हुए। Let's see VLT की तरफ से कुछ और ग्रेनेड डालने की जरूरत है। 8-bit बीस्ट के ग्रेनेड बैक टू बैक कमाल बवाल धमाल करते हुए। एक और ग्रेनेड, एक और प्लेयर सामने की तरफ। 8-bit के पास मौका है VLT को सप्रेस करके यहाँ पे एलिमिनेट करने का। ऑलरेडी लो एचपी पे इमॉर्टल पुश करेंगे माइटी। Let's see can he show the might of his power। और सामने की तरफ खिलाड़ी थे, बट अब वो है लॉबी में। 8-bit का स्क्वाड माइटी फटाफट से हील कर लीजिए, क्योंकि पीछे से केमिनीज बोथ प्लेयर 3 भी आते हुए। इट्स गोना बी अ 1v2 सिचुएशन, बट माइटी इज स्टिल अ लिटिल लो ऑन हिज एचपी। और माइटी ने हील नहीं किया, लेकिन फिर भी शॉट्स कनेक्ट जरूर हुए।